ये यहाँ पे बिल्कुल आप लूज रखेंगे गर्दन को, बिल्कुल लूज, एकदम लूज। आपको नेक में दिक्कत थी, एकदम लूज रखिए मैडम। आप देखो, देखो, कोई दिक्कत? ठीक है, इसको लिखिएगा, सीधे देखिए, सीधे देखिए, आराम से बैठिए। यहाँ का जो पेन था आपका 2-3 दिन पहले, वो कुछ कम हुआ कि नहीं? कम हो गया। कम हो गया ना? ठीक है, एकदम मैडम लूज रखिएगा। ठीक है, थोड़ा नीचे आएंगे और एकदम से थोड़ा और आगे बस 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 बस। ये दिक्कत है ना, यहाँ पे देखिए, एकदम लूज रखेंगे ना, एक लंबी सांस लीजिएगा, छोड़िए, छोड़िए, एक और, ऐसे लॉक कर लीजिए, नीचे वाला पैर सीधा लीजिए, हाथ को छोड़ना नहीं है ना, एक लंबी सांस लीजिएगा, छोड़िए, ऐसे ऊपर थोड़ा सा ऊपर लीजिए, अभी ये थोड़ा सा डाउन है, बहुत मामूली सा, लूज रखिएगा बेटा, बिल्कुल। पेट के बल, पेट के बल, हाथ से करिए, हाथ से। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, ऐसे सीधे हो जाएंगे, सीधे ऐसे लेते रहिए, सीधे लेते। यहाँ पे जो दर्द होता था कभी कभी, होता था, यहाँ पे नहीं होता। ठीक है, बैठिए, करो टेस्ट।
हाँ जी, तो बात करेंगे। अभी देखिए कैसा लग रहा है? अभी ठीक है? ठीक है, ऐसे रहिए, थोड़ा आगे चलिए वापस। ऐसे थोड़ा सा। अभी चलने में कोई दिक्कत? नहीं इसके पहले क्या दिक्कत हो रही थी? जैसे बैठ के उठने में भी दिक्कत हो रही थी? हाँ सर तभी बैठ के उठिए आगे। उठिए, अभी ठीक है ठीक है? बिल्कुल लूज, लेट जाइए। अभी देखिए, ये फ्री हुआ? हाँ अभी मतलब ठीक है? हाँ सर ठीक अच्छा, अब 3 दिन ट्रीटमेंट भी पूरा हो गया। जी सर आपको लगभग कितना % आराम मिला होगा? दिक्कत तो ऐसी थी जो सर्जरी कराने वाली है। हाँ सर सर अभी आपको कितना, जैसे 100 रुपये में कितना मतलब आराम मिला होगा लगभग? तो मेरे को 70 तक होएंगे 70 तक हो गया। चलिए 1-2 सेटिंग और लेंगी तो आपको लग रहा है खत्म हो जाएगा, ठीक है? जी सर ये जो वीडियो आपका बन रहा है, जी इसको मतलब यूट्यूब पे डाल दिया जाए, आपको कोई दिक्कत? नहीं सर चलिए, ये आपके हस्बैंड हैं, जी देश का सेवा करते हैं। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि देश का सेवा करते हैं। देश की सेवा कर रहे हैं और हम दोनों ही परेशान थे। हाँ, इनके ट्रीटमेंट के लिए मैं घूम रहा था। अब दोनों लोग खड़े हो जाइए ऐसे तो। मैं इनके ट्रीटमेंट के लिए घूम रहा था हाँ। और मेरा भी ट्रीटमेंट हो गया साथ में हम दोनों का। चलिए ठीक है, ये मतलब आर्मी में रहते हैं, डिफेंस में, इनकी वाइफ है, तो दोनों लोगों को बैक पेन से दिक्कत थी, बैक पेन नेक पेन काफ़ी समय से दिक्कत थी, और दोनों लोग मेडिसिन खा रहे थे। जब तक मेडिसिन ले रहे थे, यही है ना, जब तक हाँ। मेडिसिन ले रहे थे तब तक आराम था। जैसे ही मेडिसिन लेना बंद करते थे तैसे दिक्कत चालू हो जाती थी। तो 3 दिन ट्रीटमेंट हुआ है, 3 दिन के बाद ये लगभग 70% एकदम आराम है। जी सर क्यों? हाँ हमने फिजियोथेरेपी हर जगह से कराया, कोशिश हाँ। कर पाती लेकिन तो ये थेरेपी हम जो देते हैं कि कैरोप्रैक्टिस थेरेपी, ये हर जगह नहीं होता है। नहीं, हर जगह अवेलेबल है ही नहीं। और मैं भी काफी इसकी के जो पास- इसकी फीस लगती है, मैं आप लोगों को बता दूं कि 4000-5000 के नीचे कहीं फीस नहीं लगती है। Yes. तो जो कि मेरे यहाँ कितना लगा मैडम, आपका फीस कितना लगा? 1000 पहले दिन 1000 लगा था, दूसरे दिन 500 रुपये लगा था। ये फीस है, और सर का ट्रीटमेंट निःशुल्क था। जी सर ठीक है, ठीक है।